सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू न्यू वीडियो पिरो गेमिंग यूट्यूब चैनल। मैं हूँ आप सभी का दोस्त कलेक्शन लेके आ चुका गाइस आप सभी लोगों के लिए एक नया और काफ़ी ज़्यादा मजेदार वीडियो गाइस। तो आज की इस वीडियो में हम खेलने वाले हैं वापस से एक और बार कोऑर्डिनेशन विद अननोन प्लेयर्स विदाउट टैकिंग पार्ट 2 करने वाले हैं गाइस। आज की इस वीडियो में तो बहुत मजा आने वाला है गाइस। जिसने भी वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया लाइक कर देना, चैनल पे तो सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन भी दबा देना गाइस। तो चलो फटाफट से मैं क्लैश कार्ड बुरमुड़ा कर लेता हूँ और फटाफट से गेम को स्टार्ट करते हैं। मैच मेकिंग हो रहा है गाइस। अरे हो भी जा, अब क्या प्रॉब्लम क्या है तेरी? हो गया है गाइस। तो आप सब देख सकते हो जिसकी गेम लग चुका है। अब हम दिखाते हैं गाइस और आज बुइया मिलाएंगे गाइस। आज हम वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना गाइस, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना और लाइक भी करना और सब्सक्राइब भी। बहुत दिनों के बाद है ना, हाँ कम से कम 2 हफ्ते के बाद। उसके एक ही रीज़न है कि इसकी वीडियो का कौन सा बना है, मतलब वीडियो कौन सा बना है इसका टॉपिक ही नहीं मिल रहा था मुझे। अरे भाई ये क्या हो गया भाई, ये बंदे तो निकल पड़े यार। G18 भी नहीं मिली। अरे यार ये क्या सीन हो गया है, सीन बहुत बुरा सीन हो गया है यहाँ पर हमारा बंदा। अरे मरना नुबड़े। ओके 18 वन टैप क्रोनो। अरे क्रोनो नूब। ओके ओ भाई दोनों भाई, नूबड़ा एडम चिमकांडी भाई, नूब एडम है यार गाइस, ये नूबड़े एडम नूबड़ा एडम यार गाइस। यार ये पहली राउंड तो गई, शायद गई राउंड, पहली राउंड तो गई यार। ये चिमकांडे एडम नूबड़ा भाई, पीछे से वार करते हैं बंदे नूबड़े। ओपी भाई साहब टीममेट भाई। ओ लिटरली भाई 1v4 क्लच कर दिया इसने तो भाई साहब। 1v4 क्लच लिटरली। ओहो भाई लिटरली ओपी यार, ओपी भाई, ओपी टीममेट। अरे भाई 2 ग्लोबल। ओ हाँ भाई ग्लोबल लिटरली भाई 1v4 क्लच कर दिया अकेले बंदे ने। भाई G18 थी यार मेरे पास, सीधी सी सादी एक यूएसपी गन थी गाइस। और भाई ओपी खेल रहा है ये बंदा। ओ अरे ये क्या नाम है उसका भाई, रीपर बंडल वाला बंदा, रीपर वाला लिटरली क्या ही खेल रहा है, मतलब 1v4 क्लच और वो भी G18 से। हाँ ये देखो ये वाला है, ये वाला है बंदा। ओके बंदा आया, ओ एक बंदा आया एंशिएंट रोम वाला। अब इसको गैस ओपी वाला टपकाएंगा। यस एक नॉक है भाई, बहुत बढ़िया नॉक किया है नूबड़े को। हट नूबड़े चिमकांडी। ओ भाई क्रोनो क्रोनो गैस क्रोनो। अरे बैकपैक कहाँ पर खुली यार। मेडिकिट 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 गैस, क्रोनो बहुत काम की चीज़ है यार गैस। वो आलोक नूबड़े से तो अच्छा है ना, मतलब मुझे तो अच्छा लगता है। और गाइस जैसे कि आप सभी को पता ही है कि आने वाले समय के अंदर मतलब जो अपडेट आने वाला है गाइस, उसमें वूकोंग मतलब नेक्स्ट लेवल वाला आने वाला है गाइस कैरेक्टर। ओह भाई लिटर कहाँ से पड़ रहे हैं? अरे यार भाई, भाई पीछे से मारते, मतलब पीछे नहीं था आगे ही था, पर वहन के वहाँ पर भाई टीम ओपी भाई यार ओपी। इसी तरह से हम 2 राउंड जीत चुके हैं गाइस, 2 राउंड जीत चुके हैं। मैंने गेम का साउंड पूरा का पूरा कम कर दिया जिससे, क्योंकि मेरी आवाज़ लो हो जाती है और गेम की आवाज़ बहुत हो जाती है गाइस। जिसने भी वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर दो और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करो यार गाइस, सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन भी दबा देना। चलो आगे चलते हैं। डेजर्ट ईगल का 1 टिप गाइस, डेजर्ट ईगल के 1 टिप ओपी लगते हैं गाइस। वूकोंग डायरेक्टली
नेक्स्ट लेवल होने वाला है अपडेट के बाद यार। एडवांस सर्वर, गैस मैं एडवांस सर्वर भी ट्राई करने वाला हूँ गैस खेलने का। एडवांस सर्वर में मुझे पता है कैसे डाउनलोड करना है। एडवांस सर्वर ईजी है, सिर्फ और सिर्फ लिंक एक जो ऐप की फाइल होती है वो डाउनलोड करनी होती है बस। भाई ये बंदा है, मुझे लगा कि ये बंदा है, मेरी तो हमारा टीममेट निकला है। नॉक हो गया कोई तो ना। ओके कहाँ पर है? ये ले गया। दोनों गाइस लिटरली वन टैप हेडशॉट मारा है इन दोनों को। और ये भी, ओ भाई गाइस हेडशॉट पे हेडशॉट, गाइस ट्रिपल किल हेडशॉट से गाइस। कैसा लगा? अब आया ना स्वाद। लिटरली हेडशॉट मार भाई। अरे रे 2 गोली शॉटगन कैसे ली मैंने? मुझे नहीं चाहिए है, ये चाहिए MP5 दमदार गन गाइस, दमदार गन। क्या ही हेडशॉट बैठे गाइस अभी के भाई। मतलब गाइस लाइक कर दो यार भाई, 3 बंदों को हेडशॉट से ठोका है लिटरली। ओके यहाँ पर बंदा, और ये ले चिमकांडी एडम नूबड़े भाई। एडम लेके मजाक कर रहा है क्या? गाइस हम 3 राउंड जीत चुके हैं गाइस, बहुत बढ़िया। और उन 3 हेडशॉट्स के लिए लिटरली गाइस लाइक कर दो और चैनल पे सब्सक्राइब कर दो यार। मतलब उस भाई ओपी हेडशॉट मारे थे गाइस। चलो गाइस अब आप भी वुकोंग कैरेक्टर खरीद लीजिएगा, शायद वो अपडेट ओपी होने वाला है। शायद वुकोंग इलाइट वुकोंग हम कह सकते हैं इसको, इलाइट वुकोंग होने वाला है। और भाई क्रोनो का सीन अलग हो गया यार। अगर मैंने क्रोनो लगाया तो 170 सेकंड्स, मतलब पीछे से आकर बंदा तो मुझे धबैक से मार कर भी जाएगा, मुझे समझ में भी नहीं आएगा। भाई क्रोनो ओवर पावर हो गया ना, इसलिए गरीना वाले ने फिर से उसे नॉर्मल कर दिया। ओके बंदा है, बंदा एडम नूबड़ा। रुको गाइस इसको हेडशॉट ट्राई करें। अरे हेडशॉट बैठ ना नूब। ओके इसको दुबड़े को मारो गाइस। ओके नॉक डाउन हो गया एक बंदा। यस गाया, क्लियर कर दिया गाइस मैंने इसको। अब कहाँ पर जाना है गाइस? आ जाओ गाइस हम और अरे यार भाई 1v3 करेंगे गाइस। अरे भाई ये कौन है यार? ओके एडम चिपकांडी, एडम चिपकांडी हट नूबड़े। डबल किल। ओ सामने लड़की, सामने लड़की। और भाई क्रोनो हट। और गाइस इस तरह से हमने गेम को बुइया कर दिया है गाइस। यार जिसने भी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर देना, और चैनल पे नए तो सब्सक्राइब करो यार गाइस। हमने बुइया मिला दिया, आखिरकार हमने हमारा टारगेट कंप्लीट कर लिया कोऑर्डिनेशन वाला। सो गाइस यार क्या ही बोलूँ, मतलब वो हेडशॉट्स फिर बाद में ये बुया, मतलब वो बंदे एलिमिनेट ही हो गए क्योंकि मैंने क्रोनो लगाया था जिससे मुझे डैमेज तक नहीं आया गाइस। सो गाइस ये यहीं पर होता है वीडियो समाप्त। मिलते हैं जल्दी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।